تسلیت و تعزیت لے کر حاضر خدمت ہیں. موضوع گفتگو ما رأیت الا جمیلا. جناب ثانی زہرا کا وہ تاریخی اور خوبصورت اور جمیل اور زیبا جملہ کہ جس میں آپ نے طاغوت کے منہ پر ایک تماچا مارا, اپنے گمان باطل میں جب یہ سمجھ رہا تھا کہ میں فتح یاب ہوا, اور اس انداز میں اس نے بی بی کونین کو زبان کے زخم لگانے شروع کیے, تو میری بی بی نے یہ کہہ کر اس کا منہ بند کر دیا. ہم گزشتہ ایام میں تحریک کربلا کے حوالے سے یہ دیکھ رہے ہیں کہ کربلا میں کیا جمیل تھا, کیا زیبا تھا, کیا خوبصورتیاں ہیں عاشورہ کے پیغام میں. سید الشہداء سلام اللہ علیہ کا یہ عظیم قیام کہ جس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ طاغوت کی جڑیں جو ہیں وہ لرز کر رہ گئیں اور جڑوں سے اٹھا کر پھینک دیا انہوں نے. گزشتہ دو روز سے جس موضوع پر گفتگو ہو رہی ہے وہ عزت نفس اور کرامت انسانی کا عاشورہ میں جلوہ ہم دیکھ رہے ہیں, اور آج کربلا میں موجود خواتین کو سلام پیش کرنا چاہوں گی. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کربلائی بیبیاں روز عاشورہ کس انداز میں عزت اور کرامت کی نمائش نظر آتی ہے ان کے کردار, ان کے عمل, ان کی گفتار سے. پہلے میں ایک نظر دوڑانا چاہتی ہوں کہ یقیناً زندگی کے ہر پہلو کو اگر ہم دیکھیں تو ہمارا یہ معاشرہ عورت اور مرد دونوں سے مل کر تشکیل پاتا ہے, اور اس کے تحفظ اور ترقی کی ذمہ داری بھی دونوں کے عہدے پر ہے. خواتین اور مرد کے انداز مختلف ہیں, ذمہ داریاں مختلف ہیں, لیکن دونوں ذمہ دار ہیں. عموماً عورتیں دو طرح سے معاشرے میں کردار ادا کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں, یا تو گھر کے اندر گھریلو امور, خانہ داری ہے, بچے داری, شوہر کا خیال رکھنا, گھر میں مدد کرنا, گھر کے امور کو انجام دینا, معذرت چاہوں گی, اور یا پھر گھر کے باہر کے امور کو, یعنی سیاسی, معاشرتی اور اجتماعی ذمہ داریوں کو ادا کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. اور یقیناً بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں جہادوں پر, بلکہ اکثر اگر مردوں سے بڑھ کر نہیں تو کم تر ہرگز نہیں ہے عورت کا کردار. اور وہ عظیم شخصیات جن کا بڑا نام ہے, جنہوں نے دنیا میں ہلچل مچا دی, انقلاب برپا کرنے میں کردار ادا کیا, اور حتیٰ ہم دیکھتے ہیں کہ اعلیٰ ترین علمی مدارج کو طے کیا, اگر ان کی سوانح حیات کا مطالعہ کریں تو وہ کردار ظاہری طور پر اگرچہ مرد ہیں, اگر ہم ان کے پیچھے دیکھیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ ان کی زندگی کو کامیاب بنانے کے پیچھے دو شخصیات کا ہاتھ ضرور دکھائی دیتا ہے, کہیں مومن اور فداکار ماں, اور کہیں باوفا اور جانثار بیوی کہ جس کی مدد ہمکاری کے بغیر مرد کامیابی کے اعلیٰ درجے حاصل نہیں کر سکتا. عام طور پر اگر ماں کی تربیت درست ہو, اولاد آسانی سے کامیابیوں کا سفر طے کرتی ہے, ان اعلیٰ مدارج حاصل کرنے میں اس کو آسانی نظر آتی ہے. حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مرد ماں کی گود سے, انسان ماں کی گود سے معراج تک پہنچتا ہے. علمی دنیا کے درخشندہ ستارے سید رضی رحمۃ اللہ علیہ اور سید مرتضیٰ علم الہدا جب درجہ اجتہاد پر فائز ہوئے اور لوگ آ کر ان کی والدہ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں تو عجیب جملہ کہا ان کی ماں نے, اور کہا کہ مجھے تو کوئی تعجب نہیں, اس لیے کہ میں نے ان کی پرورش کی تھی جس طرح سے, اس سے بھی بلند مقام کے یہ
हकदार थे कि इससे भी बुलंद मकाम ये हासिल करते। अल्लामा तबातबाई साहिब तफसीर अलमीज़ान कहते हैं कि हर मरहले पर तमजीद की अपनी बीवी की कि जितने भी आला मदारज हासिल किए, जितने भी इल्मी उमूर अंजाम दिए, अगर बीवी की सपोर्ट उस तरह से जिस तरह से उन्होंने अदा की हासिल ना होती तो शायद ये काम मुमकिन ना होते। और हम तारीख़ के वर्क जब पलट कर देखते हैं तो अल्लामा तबातबाई जैसा अजीम शख्स के जिन्होंने सारी ज़िंदगी अपने काम में छुट्टी नहीं की, तातील दिखाई नहीं देती है मगर रोज़े आशूरा, तो हम देखते हैं कि आखिरी अय्याम में जब उनकी जोजा बिस्तर बीमारी पर हैं, हालत अलालत में हैं, तो सारे काम छोड़कर उन चंद महीनों में अयादत की है अल्लामा तबातबाई ने। और अगर किसी ने पूछा तो कहा कि ये हक है, इसलिए कि सारी ज़िंदगी इस खातून ने मेरी खिदमत की और मेरा साथ दिया और इस अंदाज़ में मुझे कामयाबी के आला मदारिज हासिल हुए। बहरहाल ये तो एक इब्तदाई और तमहीदी गुफ्तगू थी जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की। हम यहाँ करबला के हवाले से गुफ्तगू करने चले हैं और करबला में भी देखते हैं कि औरतों ने अपना अजीम किरदार बतरीक़े अहसन निभाया। जिन ख़वातीन के नाम हमें मिलते हैं, बाज़ अजीम ख़वातीन के नाम कि जो मैं जमा कर सकी और आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ, ज़ोजा ज़ुहैर का नाम दैलम नाम ज़ाहिरन लिखा है कि ये अजीम ख़ातून थी कि जिसकी वजह से उसका शोहर जो है वो हुसैन अलैहिस्सलाम के रकाब में शहीद हुआ और इस अजीम सआदत को हासिल किया। ज़ुहैर बिन कैन मक्का से अपने वतन वापस आ रहे हैं, साथ चंद कबीले भी थे और उनका ये काफ़िला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पीछे पीछे हरकत कर रहा है। कहते हैं कि जहाँ काफ़िला हुसैनी कारवान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जहाँ पर क़याम करता और रुकता मंजिल करता तो इनकी कोशिश होती थी कि थोड़ा हट के ही अपने खैमे नसब करते। एक मंजिल ऐसी आई कि ज़ुहैर खाने में मसरूफ़ थे और अचानक इमाम की तरफ से कासिद आया और आकर सलाम किया और कहा कि हुसैन ने बुलाया है। कहते हैं कि पैगाम सुनकर इतनी खामोशी छा गई, कैफियत ये थी कि अगर परिंदा सर पर बैठता तो पता न चलता, निवाले छूट गए। बीवी ने पूछा कि कौन आया है, पता चला तो ज़ुहैर खामोश हैं। कहा सुभान अल्लाह, फ़र्जंदे रसूल बुलाए और तुम खामोश रहो, जवाब नहीं दे रहे, जाओ जाकर सुनो वो क्या कहते हैं, उस पर गौर करो। और इमाम की बारगाह में ज़ुहैर को भेजा, ज़ुहैर गए और जब वापस आए हैं तो अब सब कुछ बदल चुका है, अब चेहरा नौरानी है, अब लब खंदा हैं और पलटे अपने खैमे को उठवा कर इमाम के खैमों के साथ लगवाया, ज़ोजा से कहा कि तू आज़ाद है, जहाँ जाना चाहे, अपने वालिदैन के पास जाना चाहे तो चला जा, चली जा, मैं नहीं चाहता कि मेरे बाद तुझे कोई तकलीफ़ हो मेरी वजह से, और मैंने ये फ़ैसला किया है कि मैं लश्कर हुसैनी में शामिल हो रहा हूँ और इमाम अलैहिस्सलाम पर जान अपनी कुर्बान कर दूँगा। जो माल व दौलत था वो बीवी को दे दिया और कहा ये माल व दौलत तेरा हुआ तो ये लेकर जा। तो वो मोमिना जो है वो उठती है, शोहर को रोते हुए अलविदा की और दुआ दी और फिर एक ख्वाहिश की। अंदाज़ा लगाइए कि ऐसी औरतें हैं जिन्होंने तहरीक करबला को इस तरीके से रोशन किया, और अगर हम इनके किरदारों को देखें तो ये नमूना अमल है, ये दर्स है, ये सिर्फ तारीख नहीं है कि हम तारीख दोहरा रहे हैं और ये वाक़ियात दोहरा रहे हैं, बल्कि हर नुक्ता जो है वो अगर साहिब बसीरत इंसान हो तो उसे दर्स ले सकता है, वो उसमें छुपे हुए ख़जाने को ढूंढ सकता है। अब ज़ोजा ज़ुहैर ये कहती हैं कि मेरी ख्वाहिश है ऐ ज़ुहैर कि रोज़े क़्यामत जद्दे हुसैन के सामने मेरी शफ़ाअत ज़रूर करना और ये ज़रूर कहना कि जिसने मुझे भेजा था वो मेरी ज़ोजा थी।
और फिर हम देखते हैं कि बाद में वाक़यात में ये मिलता है कि ज़ौजाए ज़ुहैर ने अपने ग़ुलाम के हाथ एक कफ़न भेजा है करबला, और ये सोच कर के वो तो फ़र्जंदे रसूल हैं, उन्हें तो उम्मत ने कफन दफन कर दिया होगा, और कहीं ऐसा ना हो कि ज़ुहैर का लाशा बेकफन रह जाए। और आप सब जानते हैं कि जब वो करबला पहुंचा तो उसने देखा कि हुसैन का लाशा भी बेगौर और कफन है, और लिहाजा उसने कहा कि मैं अपने आका को भी ये कफन नहीं पहनाऊँगा। एक और अजीम ख़ातून मादर वहब है, उम्मे वहब, अब्दुल्ला बिन हबाब कल्बी की जोजा है, वहब बिन अब्दुल्ला की मादर गिरामी, और उनके साथ वहब बिन अब्दुल्ला की जोजा भी, के माँ और बीवी के साथ करबला पहुँचे हैं। हर वक्त माँ शहादत की तरगीब देती है, नुसरत हुसैनी का जज्बा जगाती है, और बेटा हामी भरता है। और रोज़े आशुरा रज़ पढ़ा, हमला किया, वापस आया, कहा माँ मुझसे राज़ी है। कितनी अजीम है ये माएँ कि कहा जब तक ना जान नछावर नहीं करोगे माँ राज़ी नहीं है। अब ज़ाहिर है कि तारीख़ में ये मिलता है कि शादी को सिर्फ 17 दिन हुए थे जब करबला पहुँचा। आज की औरतें अंदाज़ा लगाएं, समझ सकती हैं कि ख़ातून के एहसास और जज्बात क्या होते हैं। बीवी ने दामन पकड़ लिया कि मुझे अपने गम में दागदार ना करो, एक जगह पे इस तरह से मिलता है क्योंकि जुदाई सख्त है। और अजीब जुमला कहा, कहा मैं जानती हूँ कि तू शहीद हो जाएगा और जन्नत में हूरुल ऐन, ज़ाहिर है कि वादा है, और मुझे भूल जाएगा। हुसैन की बारगाह में आई, मौला दो हाजतें हैं, एक ये कि जब मेरा शोहर शहीद होगा तो मुझे अपनी अहले बैत की कनीज़ी में साथ रखिए, और दूसरा ये कि वहब आपको गवाह बना कर कहे कि रोज़े क़यामत मुझे नहीं भूलेगा। इमाम ने गिरिया फरमाया और कहा कि तेरी दोनों हाजतें पूरी होंगी। अब माँ ने कहा कि जाओ बेटा, फ़र्जंद रसूल पर अपनी जान को नछावर करो। मैदान में गए वहब, जंग की, बहुत सों को वासिल जहन्नुम किया, दुश्मन ने दोनों हाथ काट दिए। माँ एक खैमे का सुतून उठाकर मैदान को निकली, बेटे ने वापस करने की कोशिश की, कहा जब तक तू शहीद ना होगा वापस ना जाऊँगी। और जब शहीद हुए तो वहब की तलवार लेकर मैदान में आ गई। अब मौला ने फरमाया, या उम्मे वहब इजलसी फ़कद वज़ा अल्लाह, फरमाया कि ऐ वहब की माँ बैठ जा, खुदा ने औरतों से जहाद को उठा लिया है, और बेशक आप और आपका बेटा जन्नत में मेरे जद अमजद के हमराह होंगे। मौला ने उसको दुआ खैर दी, वो पलट गई। कहते हैं कि वहब की शहादत के बाद उसकी जोजा लाशे पर आकर चेहरा वहब से खून को साफ़ किया, और शिमर मलऊन ने अपने ग़ुलाम को हुक्म दिया, और उसने जोजा वहब के सर पर ज़र्ब लगाई, और करबला की शहीदा खातून जोजाए वहब हैं। याद रहे कि वहब नसरानी थे, मुसलमान हुए थे, हुसैन के दस्ते मुबारक पर मुसलमान हुए थे, बेहद बहादुर थे, और उनको देखकर उमर साद ने कहा था तू कितना शुजा है, कितना बहादुर है। अब अजीब काम किया है उस लश्कर ने, और अजमत देखिए माँ की, क्या किया कि वहब का सर काट कर तन से जुदा कर कर लश्कर हुसैनी की तरफ फेंक दिया, और मेरा सलाम हो वहब की माँ पर कि वो सर उठाकर दोबारा उमर साद के लश्कर में वापस फेंक दिया। गोया पैगाम दे रही है, गोया ये ऐलान कर रही है कि जो चीज़ हम राह खुदा में दे दें वापस नहीं लिया करते। और यहाँ ये भी लिखा है कि उस सर के लगने से एक और दुश्मन खुदा जो है वो वासिल जहन्नुम हुआ। करबला में मौजूद एक और ख़ातून जोजाए मुस्लिम में नौसजा है, जो उम्मे खलफ हैं, नुसरत सैयदुश्शुहदा में जान नछावर कर दी। जनाब मुस्लिम में नौसजा ने तो उनकी जोजा ने अपने बच्चे से कहा जाओ तुम भी हुसैन पर अपनी जान नछावर करो।
मैदान में जाओ। इमाम ने फरमाया कि ज़ाहिर है कि आप एक दाग सह चुकी हैं अपने दिल पर, बेटे को अपने लिए रखो। इसे कहते हैं करामत नफ्स, इज्जत नफ्स, इसको कहते हैं हुस्न करबला। कहती है ये नहीं हो सकता। मौला ने बेटे से कहा जा वापस चला जा। कहती है, कहता है कि मेरी माँ ने लिबास रज़्म पहना कर कहा है तेरा बाबा शहीद हो गया, लेकिन तुझे चाहिए कि तू मौला हुसैन को तनहा ना छोड़े। सोचने की बात है, ये अजीम औरतें और आज की औरतें तकाबुल करें तो समझ में नहीं आता। अलबत्ता यहाँ भी मिलता है कि दुश्मन ने सर फेंका उठाया, प्यार किया, गिरिया किया, जान सूज गिरिया किया, ज़ाहरी कामयाबी दुश्मन के लिए तलख हो गई। ज़ौजा हानी बिन उरवा का ज़िक्र करूँगी, रुवैहा नाम ज़ाहिरन लिखा है। हानी बिन उरवा वो हैं कि जिनके घर में मुस्लिम बिन अकील ने क़याम किया और उन्हें वक्त के हुक्मरानों ज़ालिमों ने शहीद कर दिया। हज़रत मुस्लिम के मेज़बान थे। हानी की शहादत के बाद चंद दिन तक तो घर वाले अंडरग्राउंड रहे। ज़ाहिर के हालात जो हैं वो इस कदर पूरा आशोब थे। और फिर ज़ौजा हानी ने अपने बेटे याहिया को साथ लिया, करबला में आ गई, क्योंकि सुन रखा था कि हुसैन करबला पहुंच चुके हैं। बेटे को ख़ुद मैदान की जानिब रवाना किया, शोहर दिया, बेटा भी लेकर आ गई। ये सिर्फ तारीख नहीं बल्कि ये तरबियत करने वाली तारीख है। इसीलिए तो सच्चे आशिक ये शुआर देते हुए नज़र आते हैं कि है हमारी दरसगाह करबला करबला। समझने वाला दिल, साहिब बसीरत आँखें हों तो फिर इंसान इन गहराइयों को हासिल कर सकता है और पहुँच सकता है। उम्मे उमर जुनादा, ज़ौजा जुनादा बिन काब अंसारी का ज़िक्र करना चाहूँगी कि इन खातून के बारे में मिलता है कि उधेड़ उम्र खातून थी, शोहर शहीद हो गया, सब कुछ देखती रहीं। एक बच्चा है 9 या 11 साल का, उसे भी भेजा, वो भी शहीद हो गया। हालांकि इमाम ने इधर भी मना किया कि एक ही दाग काफ़ी है। कहती है कैसे मुमकिन है कि मैं बेटे के पास बैठी रहूँ और आपका कोई यावर नासिर ना हो। बेशक ये 11 साल का है लेकिन मौला जितनी ताकत रखता है यह आपका दिफा करेगा। और उनके बारे में भी मिलता है कि शायद उनके बेटे उमर बिन जुनादा के सर को भी दुश्मन ने कत्ल करके माँ की तरफ फेंका और आपने उठाकर प्यार किया और कहा कितना अच्छा जहाद किया मेरे दिल के चैन, मेरे नूरे चश्म, और फिर दुश्मन की तरफ वापस फेंक दिया और फिर खैमा की लकड़ी उठाकर हमला किया। इमाम माने हुए और खैमा वापस लाए। उमर बिन जुनादा का नाम ज़ियारत नाहिया में भी ज़िक्र हुआ है। तोआ का नाम यकीनन नाज़रीन ग्रामी आप सबको याद होगा कि वो अजीम करबलाई ख़ातून है जो करबला में हाज़िर नहीं है। आज की औरतें अगर घर में देखें कि कुछ थोड़े से मसाइल हैं नज़रियाती तौर पर, अकीदे के तौर पर घर वाले साथ नहीं देते, तो ये बहाना बनाकर कि मुझे इस चीज़ की इजाज़त नहीं मिलती, मैं घर का माहौल ख़राब नहीं कर सकती, मैं एक अलग महाज खड़ा नहीं कर सकती, अंदाज़ा लगाइए मैं अकेली हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ, इस किस्म के पूछ और हीच किस्म के अजीब बहाने वो लोग के जिनका ईमान कमज़ोर होता है, जो ये समझते हैं कि जिधर की हवा चले बस उस तरफ चल पड़ो, जिस तरह का माहौल हो उस माहौल को अपना लो, और फिर बहाने। जो सच्चा आशिक होता है, जो हकीकी ईमान रखता है, तो फिर उसका ईमान आशिकाना होता है। ईमान कामिल की ज़रूरत है। खाली ये कह देने से कि हम साहिब ईमान हैं ऐसा नहीं है कि छुट्टी हो जाए, बल्कि आजमाइश की भट्टी में जो कामयाब होते हैं, जो इम्तिहान कामयाबी से गुजारते हैं, उनके लिए मकाम है। अब तारीख़
इस नाम को तहरीक करबला ने हुसैनी मिशन की हामी और पासदार की हैसियत से याद करती है। अशअस बिन कैस की कनीज थी, उसने उसको आज़ाद कर दिया था और फिर असीद हज़री के साथ या हज़रमी के साथ शादी हुई और उससे बेटा बलाल पैदा हुआ। जब सारे कूफी उबैदल्ला बिन ज़ियाद की धमकियों से बदल गए और उनके असली चेहरे बेवफाई की शक्ल में मुस्लिम को यका व तन्हा कूफा की गलियों में छोड़ गए, तब इस करबलाई और आशुराई खातून ने अपना किरदार अदा किया है अपने ईमान के साथ। उस इश्क की दौलत से चूँकि सरशार थी और उस पुरआशोब माहौल में कि जब 18,000 बैत करने वाले अपने अपने घरों में जाकर छुप के बैठ गए थे, बहुत से के घरों पर पहरा था, बहुत सों को गिरफ्तार कर लिया गया था, बहुत सों को धमकियां दे दी गई थी और अजीबोगरीब हालात में अपने घर में मेहमान बनाया, हालांकि जानती थी कि नतायज बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं, जान भी जा सकती है, लेकिन इस्लाम और खुदा की खातिर जानो दिल से ख़तरात से खेली है यह आशुराई खातून और मुस्लिम की मेज़बानी की है। और उस वक्त में जब कूफा के नामर्द साथ छोड़ चुके हैं तो आने सफ़ीर हुसैन की पुश्त पनाही की है। अब बलाल आया, अगरचे माँ ने उसे कसम दी है कि हुकूमत को ना बताए, लेकिन ज़र की मोहब्बत ने उसे बिकने पर मजबूर कर दिया। अगरचे मुस्लिम शहीद हो गए, लेकिन तोआ का नाम आज भी हामियाने विलायत में चमक रहा है। और हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन अगर क़राआती, जो कि मेरे उस्ताद भी हैं, वो लिखते हैं कि तोआ का बाप इब्ने मुलजिम का हम फिक्र था। तोआ का बाप इब्ने मुलजिम का हम फिक्र था। अशअस बिन कैस की कनीज थी ना, और इमाम हसन की कातिल का क्या नाम है, वो बेटी थी तोआ की, और बेटा करबला गया ताकि हुसैन को शहीद कर सके, यानी अशअस की औलाद खिलाफ है। और क्या तरबियत मिलती है हमारे मर्दों को, हमारी औरतों को इस ज़िक्र से। हम यहाँ तारीख़ सिर्फ बयान नहीं करते हैं, इन मजालिस में, इन महाफिल में, इन तज़किरों में ज़ाहरी तौर पर भी दर्स मौजूद हैं और इनके हकायक गहराइयाँ किस कदर कीमती हैं और बारज़िश हैं। हर साहिब फ़िक्र के लिए ये दावत है कि मुमकिन है इर्द गिर्द सब बेदीन हों, मुमकिन है जिस घर में आप रहते हों तो सब बेदीन हों, लेकिन तुम्हें साबित कदम रहना है। हर चीज़ पर कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता, हर चीज़ पर हम दूसरों का साथ नहीं दे सकते। ठीक है, घर के माहौल को बचाने के लिए कुछ चीज़ें उनको हम नज़रअंदाज कर सकते हैं, लेकिन जहाँ बात अकीदे की हो, जहाँ बात अल्लाह की इताअत की हो, तो अगर आप मुखय्यर हों खुदा की इताअत और उसकी नाफरमानी में, और उसकी नाफरमानी के बदले में शोहर की इताअत की जाए, जोजा की इताअत की जाए, औलाद के पीछे चला जाए, दीन इसकी इजाज़त नहीं देता है। ऐसा घर घर नहीं हो सकता, मकान हो सकता है। इसके अलावा बनी असद की औरतें के आप सुनते हैं हमेशा कि दो मुहर्रम को जब वो काफ़िला पहुंचा है और सैयदुश्शुहदा सलामुल्लाह अलैहा ने उस ज़मीन को ख़रीदा और ख़रीदने के बाद बनी असद को हिबा कर दिया और उनके मर्दों को नसीहत की, अपनी वसीयतें की और ये कहा कि हमारे लाशों को दफना देना, लेकिन तारीख ये बताती है कि 3 रोज़ तक फ़र्जंद रसूल और उनके साथियों के लाशें बेगौर कफन ज़मीन करबला पर पड़े रहे। मर्द डर गए थे हुकूमत के खौफ से, और ये बनी असद की औरतें ही थीं कि जो निकली हैं
कि फ़र्जंद रसूल मारे गए, हम जाकर जनाजों को दफन करेंगी, तब उनके मर्दों की गैरत जागी और वो इस काम के लिए निकले। इसी तरह से ज़ौजा यजीद का तذکرہ मिलता है कि आप क्या कहेंगे कि वो ज़ालिम फाजिर, लेकिन उसके अपने घर में हुसैन हुसैन करने वाली बीवी मौजूद है कि जिसने जो वो मजालिम देखे हैं तो ये कहा कि मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ। और किस अंदाज़ में तारीख़ में मिलता है कि भरे दरबार में आ गई और जब उसने बढ़कर उसके सर पर चादर दी तो उसको बुरा भला कहा और उसकी हकीकत को दुनिया के सामने आश्कार किया। बहरहाल मैं मुख्तसर करूँगी, करबला में जिन शुहदा की माएँ मौजूद थीं, अबीउनो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कि जिनकी माँ ज़ैनब उलिया, सानी ज़हरा, शरीकतुल हुसैन, उम्मुल मसाइब कि जो करबला में मौजूद थीं, हज़रत अब्दुल्ला बिन हसन कि जिनकी माँ जनाब रबाब कि जिनको अली असगर भी कहते हैं, कासिम बिन हसन कि जिनकी माँ रमला थी, और अब्दुल्ला बिन हसन बजलिया नाम है उनकी वालदा का, इसी तरह से अब्दुल्ला बिन मुस्लिम के जिनकी माँ दुख्तर अमीर अल-मोमिनीन जनाब रुकैया, मोहम्मद बिन अबी सईद बिन अकील, उमर बिन जुनादा की माँ, अब्दुल्ला कलबी की माँ और जोजा, और इसी तरह मिलता है कि अली इब्न अल हुसैन जनाब अली अकबर की वालदा गिरामी जनाब उम्मे लैला। ये कुछ नाम हैं कि जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर सकी उन अजीम माओं के कि जो वाकया करबला में सरजमीन करबला पर मौजूद हैं। इसी तरह जनाब उम्मे कुलसुम वहाँ पर मौजूद हैं और हम हर बीबी, चाहे वो अहले बैत के घराने की से ताल्लुक़ रखती हैं या नहीं रखती हैं, और ज़ाहिरन जनाब फिज़ा, हर बीबी जो वहाँ पर मौजूद है अपना बेहतरीन किरदार अदा करती हुई नज़र आती है। छोटे छोटे बच्चे भी हैं, प्यासे हैं, भूखे भी हैं। अल्लामा नक्कन की ज़ुबानी ये जुमला नकल करूँगी कि करबला वाले सिर्फ 3 रोज़ के प्यासे नहीं थे, भूखे भी थे, लेकिन कहीं पर किसी बच्चे ने भी किसी से खाना मांगा हो तारीख हमें नहीं दिखाती कि कोई गोशा ऐसा नज़र आता हो कि हत्ता हुसैनी ख़ानदान के किसी छोटे बच्चे ने भी किसी से ग़िज़ा तलब की हो। क्यों? इसलिए कि शराफत और करामत का ये तकाजा है कि जितनी भी भूख क्यों ना हो किसी से खाना ना मांगा जाए। और जहाँ तक सवाल आब का ताल्लुक है तो यहाँ मसला जो है वो मुख्तलिफ है, फ़र्क करता हुआ नज़र आता है। नाज़रीन गिरामी, तेज़ी से दिन गुज़रते चले जा रहे हैं। करबला इज़्ज़त वालों का किरदार दिखाई देता है आला मदारिज पर अपने, और उसके बाद हम इस तहरीक में इज़्ज़त के अलमबरदार इन्हीं अफराद को जब ये असीर होकर गए हैं तो भी अपनी औज पर दिखाई देते हैं कि इमाम की शहादत के बाद इस इज़्ज़त हुसैनी के किरदार को पहुंचाने के लिए, चूँकि अब ज़िम्मेदारी उसरा के कंधों पर आ पड़ी है और उन्होंने इस अंदाज़ में कि जैसा कि मैंने गालिबन कल भी इशारा किया कि अगर शेर जंजीर में भी हो तो लोग उससे डरते हैं और दुश्मन मुसल्ला है, उसके पास तमाम तर कुदरत है, ताकत है ज़ाहरी, लेकिन कहीं भी घबराए नहीं हैं। छोटी सी कोई ऐसी हरकत, कोई ऐसा अमल दिखाई नहीं देता कि जिसमें से ज़िल्लत का पहलू निकलता हो।
ये सब पयामावर हैं इज़्ज़त हुसैनी के, और इन्होंने इज़्ज़त हुसैनी को करबला में दफन नहीं कर दिया बल्कि साथ लेकर शहरों में कूफा और शाम साथ लेकर चले हैं, और इसी तरतीब से पूरे जहान इस्लाम में इसका पैगाम पहुंचाया है। ये ज़ैनब ही थी, भाई ने कहा था कि इस अंदाज़ में बेताबी ना की जाए, तो हम देखते हैं कि किस तरह से बच्चों को, बेवाओं को, यतीमों को, ऐसी माओं को कि जिनकी गोद उजड़ गई, बीबी तसल्लियाँ दे रही है, बीबी उनके लिए सुकून का सबब है। ज़ैनब कुबरा कहीं अब्बास बनी दिखाई देती है, कहीं हैदर का लहजा इस्तेमाल कर रही हैं, कहीं हुसैन की रिसालत अंजाम दे रही हैं, और जिस अंदाज में, जहां जिस तरह से भी हो सका है, बीबी ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा पूरी करामत व शराफत की पासवान नज़र आती हैं पूरी तरह से। और फिर वो जुमला कि जिसको हम हर रोज़ दोहरा रहे हैं, अंदाज़ा लगाइए ज़ाहरी तौर पर अगर देखा जाए तो ये नज़र आना चाहिए कि औरत बहुत जल्दी टूट जाती है। अगर किसी के घर से इकट्ठे चार पांच जनाजे उठें तो ख़त्म हो जाती है। ये कैसी शेर दिल खातून है करबला की, 72 दाग हैं दिल पर। और फिर यही नहीं बल्कि वो शहज़ादी को जो किसी ज़माने में कूफा की शहज़ादी कहलाती थी और उस शहर में उसके बाबा की हुकूमत थी, और आज किस अंदाज़ में वारिद शहर कूफा होती हैं, कोई जान सकता है उस बीबी के दिल की हालत क्या होगी, उस दिल पर क्या गुज़र रहा होगा जब उस रास्ते के लोग इस अंदाज़ में जमा हैं कि ऐसे लगता है जैसे कोई ईद का दिन हो, बाज़ार सजाए गए हैं, दरबार सजाया गया है और लोग तमाशा देखने के लिए जमा हैं। और बीबी इब्न ज़ियाद से नहीं घबराई कि जब उसने इस तरह से कहा तो बीबी ने मुतोड़ जवाब दिया, कहा कि फासिक रुस्वा होता है और बदकार झूठ बोलता है और हम वो नहीं हैं। और फिर उसके खश्म को औज तक पहुंचा दिया ये जुमला कह के कि मा रअयतु इल्ला जमीला, सारा करबला खुदा के लिए है, उसकी नज़रों के सामने है, लिहाजा इन हस्तियों के लिए सब कुछ खूबसूरत है, सब कुछ जमील है। सराय करबला ने किस तरीके से, और फिर इब्न तुलका का लफ्ज़ दोहरा कर क्या यादावरी करवा रही हैं, क्या याद करवा रही हैं बीबी दुनिया को कि ज़िल्लत तुम्हारे लिए है और इज़्ज़त अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए है और हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के लिए है। और बीबी अपने ख़िताब में क्या कहती हैं, ऐ यजीद अपने मकर व फरेब के साथ जितनी कोशिश कर सकता है कर ले, लेकिन जान ले कि तेरी कोशिशें रंग नहीं ला सकती, तेरे अंदर ये तवान ही नहीं कि तू हमारी यादों को दिलों से दूर कर सके, तू कुदरत ही नहीं रखता कि हमारी वही को नाबूद कर ले, हमारे जिक्र को खामोश तू नहीं करवा सकता, और तू हमारी फजीलतों के उम्र तक पहुंच ही नहीं सकता, और ये जो कलंक का टीका तूने अपने माथे पर पेशानी पर लगाया है तू इसको धो नहीं सकता,
तेरी राय ख़त्म हो जाएगी, नाबूद हो जाएगी, तेरी ज़िंदगी चंद दिन की ज़िंदगी है। ये जो तेरे इर्द गिर्द जमा है लोग, चंद दिनों में छोड़ जाएंगे तुझे, मुतफरक हो जाएंगे। और फिर याद करवाया वो दिन, कहा याद कर उस दिन को कि जब मुनादी निदा देगा और कहेगा कि आगाह रहो, खुदा की लानत है जालिमों पर। और उसके बाद अल्लाह की हम्द सना कि वही है जिसने हमारे पहले को सआदत व मग़फ़रत और हमारे आखिरी को शहादत व रहमत से सरफराज किया। और सैयद सज्जाद अली इब्न अल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इसी तरह से गले में तौक, हाथों में हथकड़ियाँ, पुश्त ज़ख्मी, पैर ज़ख्मी, थका हुआ सैयद सज्जाद कि जो परवरदिगार आलम की मसलहत और बकाए नबुव्वत की वजह से करबला में बीमारी गालिब कर दी गई, बकाए इमामत मद्देनज़र थी, किस तरह से कि जब इब्न ज़ियाद ने, मलऊन ने ये कोशिश की कि शहादत हुसैन इब्न अली को खुदा की तरफ नस्बत दे, तो शुजात के साथ खड़े होकर मर्दानगी के साथ ये साबित किया कि ये बदबख्त मलऊन और नाबख़रद अफराद थे कि जिन्होंने मेरे बाबा को शहादत तक पहुंचाया और यहाँ तक के इस कदर खशमगीन हुआ इब्न ज़ियाद के उसने हुक्म दिया कि सैयद सज्जाद के सर को तन से जुदा कर दिया जाए। आओ देखो कि जनाब ज़ैनब कुबरा ने कहा कि आगे बढ़कर ये कहती हुई नज़र आती हैं कि तू ये नहीं कर सकता, अगर ये करना चाहता है तो तुझे पहले मुझे कत्ल करना पड़ेगा। आप ये देखिए कि क्या अंदाज़ है कि दरबार यजीद में, जबकि शामी ज़र्रा बराबर उनमें जुरत नहीं है कि वो किसी भी यजीद की बात से सरे मुँह इनहराफ़ कर सकें, छोटी सी मुखालफत कर सकें, और मेरे मौला ने किस अंदाज़ में ये कहा कि मुझे भी इन लकड़ियों पर जाने दिया जाए, लकड़ियों पर जाने दिया जाए। उनकी ज़िल्लत को दुनिया के सामने ज़ाहिर किया कि मिंबर रसूल की विरासत है और अगर हकीकी वारिस ना हो तो ये लकड़ियां हैं, ये मिंबर नहीं है। और सब जानते हैं कि किस तरीके से वो घबरा गया और पहले इजाज़त नहीं दी और फिर दूसरों के कहने पर अब मेरे मौला जब तशरीफ़ ले गए हैं तो क्या इरशाद फरमाया। पूरे शुजात और बहादुरी के साथ कहीं से नज़र नहीं आता कि ये असीर हैं, सामने दुश्मन है, ताकत उसके पास है, कुदरत उसके पास है, हकूमत उसके पास है, ये कैदी हैं। इनका सारा घराना किस तरह से इनकी आंखों के सामने ज़िबा कर दिया गया। मेरे मौला तशरीफ़ ले गए और अपने ख़ानदान की और अपनी इज़्ज़त की गवाही किस अंदाज़ में पेश किया कि या अय्युहन नास मन अरफ़नी फ़कद अरफ़नी, जो मुझे जानता है वो जानता है और जो नहीं जानता वो जान ले कि मेरा हसब नसब क्या है। अपने हसब नसब को बयान किया, फरमाया अय्युहन नास अनबनो मक्का व मिना, मैं मक्का व मिना का फ़र्जंद हूँ। अनबनो ज़मज़म व सफ़ा, मैं ज़मज़म व सफ़ा का फ़र्जंद हूँ। अनबनो खैर,
शुजाआना अंदाज में ये इरशाद फरमाया कि मैं उस बेहतरीन शख्स से रोए ज़मीन का फ़र्जंद हूँ, और अपना सारा तारुफ, अपने ख़ानदान का तारुफ मेरे मौला ने फरमाया। कहते हैं लोग लोगों में हलचल मच गई, यजीद डर गया। अपने ख़रीदे हुए ख़तीब मुअज़्ज़िन को हुक्म देता है कि अज़ान दे, और जब उसने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, तो मेरे मौला ने बुलंद आवाज़ से उसकी गवाही दी कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अशहदु अल्ला इलाहा अल्लाहु अकबर कहा तो गवाही दी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहा तो गवाही दी, और जब मुअज़्ज़िन ने कहा है ना अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, तो उस वक्त एक मर्तबा पूरी बहादुरी के साथ उसकी ज़ुबान बंद करवाई और उसको कहा कि रुक जा। और ये दर्स है करबला का कि कभी अगर तुम्हें चीख कर भी कुछ बताना पड़े हक को साबित करने के लिए, तो ये कदम उठाओ। और फिर लोगों को और यजीद को किस अंदाज़ में मुखातब किया कि ज़रा गवाही दो कि मोहम्मद उन हाजा जद्दी अम जद्दक, ऐ यजीद मुझे बता ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरा जद है या मेरे जद हैं। अगर तू कहे कि तेरे जद हैं तो तू झूठ बोलता है, और अगर मेरे जद हैं तो बता तूने उनके ख़ानदान के साथ, उनकी आल औलाद के साथ ऐसा क्यों किया? तूने फ़र्जंद रसूल का खून क्यों बहाया? उस ख़ानदान की औरतों को इस तरह असीर क्यों किया? और इस अंदाज में हम देखते हैं कि दुनिया को आगाही दी। वक्त तमाम हुआ, गुफ्तगू बाकी है, ज़िंदगी रही तो कुछ और नुकात लेकर कल आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। बस एक जुमला अर्ज़ करूँगी, और वो ये कि करबला के बच्चे भी आसमान मारिफत हैं। इमाम हसन मुज्तबा के दो बेटे मैदान करबला में मौजूद हैं, एक अब्दुल्ला बिन हसन और एक कासिम बिन हसन। ज़माना इमाम हसन में लोगों ने इस नेमत की कदरदानी ना की, और हर किसी ने जिस तरह कर सका गुस्ताखियाँ की, हत्ता कई अपने बनकर या मुज़िल्लल मोमिनीन जैसे अल्फाज इस्तेमाल करते हुए दिखाई देते हैं, जो बज़ाहिर अपने थे, और फिर दुश्मन ने जहर दिया, जिगर के टुकड़े टुकड़े देखे, जनाजे पर तीर चलाए गए। कहते हैं कि मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा की दो तहरीरें मशहूर हैं, एक सुलह नामा है मौला, और दूसरी वो तहरीर के जो दम आखर कासिम को दी और कहा मेरे बच्चे मेरे लाल, जब मुसीबत का वक्त आए, जब कोई मुश्किल वक्त आए, तो इस तहरीर को खोला जाए। अज़ादारान सैयदुश्शहदा, तहरीक करबला में बच्चों का किरदार कितना बुलंद नज़र आता है। शब आशूर अजीब मनाजिर हैं, लश्कर हुसैनी में कोई असलहा साफ़ कर रहा है, कोई अपनी अपनी कुर्बानी तैयार कर रहा है, कोई बारगाह परवरदिगार में मुनाजात कर रहा है, कोई राजो न्याज कर रहा है। मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इत्माम हुज्जत फरमाई, सबको नवीद शहादत दी, कोने में बैठा हुआ एक 13 साल का बच्चा ना जाने क्या जहन में आया और आकर पूछता है चचा जान कल के शहादा में मेरा नाम भी है या नहीं। तो एक मरतबा मेरे मौला को प्यार आया और कहा ए मेरे लाल कासिम, कल के शहादा में अली असगर का नाम भी है, आज़ादार शहजादे को जलाल आया। एक मरतबा खड़े होकर कहा मौला क्या कल ये बेगैरत हमारे खैमों में आ जाएंगे।
मेरे मौला कहते हैं, नहीं मेरे लाल, किसी की ये जुरत नहीं जब तक हुसैन जिंदा है। तो हरम हुसैनी की तरफ एक टेढ़ी निगाह भी डाले अजादारान सैयद शुहदा। अब मेरे मौला ने एक अजीब सवाल किया है शहजादा कासिम बिन हसन से, मेरे लाल कैफा इंदकल मौत, तेरे नज़दीक मौत का क्या मकाम है। कहा, शहद से ज़्यादा शीरीन है मौत, दुनिया के मुंह पर तमाचा है ये कासिम का जवाब। आज तक दुनिया में कोई दानिश्वर, कोई रिसर्च स्कॉलर, कोई आलम, कोई शख्स मौत का जायका बयान नहीं कर सका जो लश्करे हुसैनी में मौजूद एक 13 साल के बच्चे ने बयान किया। ऐ दुनिया वाले सुन लो, ऐ दुनिया वालों, कल कहीं ये ना कह देना कि हुसैन के लश्कर में कुछ बच्चे थे जिनको ज़बरदस्ती मैदान जंग में भेजा गया, जिनको मालूम ही नहीं था कि हमारे साथ क्या होने वाला है। आशूर की शब ख़त्म हुई, गमगीन सूरज नमूदार हुआ, जंग का आगाज़ हुआ, लाशों पे लाशें उठाए जा रहे हैं, कासिम चचा के आगे पीछे फिर रहे हैं, न जाने क्यों चचा इजाज़त नहीं देते। बस एक मर्तबा बाबा की वसीयत याद आई, उस तावीज़ को खोल कर मौला की बारगाह में ले आए, न जाने क्या कुछ हुसैन की आंखों के सामने आ गया होगा। भाई की तहरीर को लिया, आंखों से लगाया बोसे लिए, अब मेरे तारीख ये लिखती है, मकातिल ये लिखते हैं कि चचा भतीजे ने एक दूसरे के गले में बाहें डाली, गिरिया किया। बहुत अजीज़ हैं कासिम हुसैन को, भाई की निशानी है और भाई की तस्वीर हैं कासिम। आज़ादारों, हुसैन इब्ने अली ने अपने हाथों से कासिम को तैयार किया, अब मामे को दो टुकड़े करके तहतुल हनक बनाई। अरे जैसे दूल्हा पहनते हैं, अजादारान सैयद शुहदा, आंखों में आंसू लिए हुए अली के पोते को मैदान की तरफ रुखसत किया। दुश्मन का रावी ये लिखता है, ऐसा लगता था कि लश्कर हुसैनी से कोई चांद नमूदार हो गया हो। अजादारों मुझे बताओ, जो दुश्मन की निगाह में चांद होगा, अरे वो माँ की निगाह में क्या होगा, वो चचा की निगाह में क्या होगा। अजादारों लड़े जाकर कासिम, बड़ी बहादुरी से लड़े, अर्ज़ा के शामी के 4 बच्चों को तहतेह किया, खुद उसको वासिल जहन्नुम किया। एक मर्तबा घोड़े से गिरे, एक आवाज़ आई, अब चचा जान मदद को आओ, या माहो की आवाज़ सुननी थी। दुश्मन का रावी कहता है, हुसैन इस तरह से बढ़े जैसे उकाब बुलंदी से झपटता है, इस तेज़ी से लश्कर के दुश्मन पे हमला किया कि इधर के घोड़े उधर और उधर के घोड़े इधर। अरे फरवा का फूल बाज रिवायात के मुताबिक मसला गया, जबकि बाज ये कहते हैं कि वो कातिल जो सरे कासिम को के सर को तन से जुदा करना चाहता था, वो घोड़ों की टापों तले पामाल हो गया। आज़ादारों, मेरे मौला के लिए कितना मुश्किल है। लाशाए काशिम कासिम पे पहुँचे, बेटा मेरा लाल हुसैन शर्मिंदा है तू पुकारे, और हुसैन वक्त पे न पहुँच सके। फवजा सदर हुआ सदर ही, कासिम के सीने को अपने सीने से लगाया, मुझे नहीं मालूम किस अंदाज में हुसैन लाशाए कासिम को लेकर ख़याम में आए। शहजादियों में सैदानियों में कोहराम बपा हो गया। या फातिमा जहरा, बकी से आइए, हम आपके यतीम का पुरसा देते हैं। ऐ जनाब उम्मे फरवा, आपकी कमाई काम आ गई, आपके लाल ने अपने चचा पर जान नछावर कर दी। अला लानतुल्लाह अलल कौमिज़ ज़ालिमीन वसयालमुल्लज़ीन ज़लमू अय्यामुन क़लबिन यनक़लिबून।